फोटो लेता हूँ कैसे पानी के साथ। ये वाला क्या देख रहे रिफ्लेक्शन पूरा पानी के ऊपर से कैमरा लगाएगा कितने ऊपर से नहीं जैसे पानी का हाइट पे कैमरा लगाएंगे ना एक ही साइड का मजा आना रहेगा और से चलो ये बोल रहा फ्लेमिंगो एक मिनट सर ही बर्ड्स अंदर ले लेंगे लाइट में बेड भी आ जाएगा अरे उससे वो बनाओ ना टाइम लैप्स बना रहे हो क्या? ओके फोटो ले रहा हूँ तो थोड़ा आगे लेने बर्ड्स आएगा कोई बच्चा बर्ड दिखाई दे तो बताना। फ्लेमिंगो दिखाई देगा प्लीज साइड से लेना धीरे पूरा लाइट उसमें गिरेगा ना जो बच्चा आएगा पहले उड़ना नहीं चाहिए उसमें भैया ये राजा है यहाँ के एक देखना है हम ये आएगा सन में निकलने से बस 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 मेरे को बताना अभी किस बस रोक दो थोड़ा पीछे करो पीछे हाँ वो भी चल रही है कलर भी चला अभी देखो तुम्हारे साथ मैं आगे नहीं छोड़ता तुम्हारे मेरे को समझ में नहीं आएगा देखो और आगे सर और एक नहीं आ रहा है नहीं आ रहा आ रहा है अभी बेस्ट आगे चला गया इसके साले के पैर कितने ऊंचे हैं यार जमीन में लग रहे हैं क्या उसके पैर? जमीन में लग रही है फ्लेमिंगो साधारण सर 6 फीट का होता है जो बनाई है छोटा है अच्छा ये 3.5 फीट हाइट है इसकी बताओ यार अल्लाह उसके पैर नीचे लग रहे हैं वो चल रही है खाती क्या है मछली पकड़ लेती है क्या? नहीं ये फ्लेमिंगो सेल्स और आलगी खाता है मछली नहीं खाता फ्लेमिंगो साइबेरिया से इसलिए आता है सेल्स और आलगी खाने के लिए आता है फोटो लेता रहे सनराइज गोल्डन लाइट का है पीछे जाने साला फ्रेम में रखो ये जिधर चला चिड़िया खुद भी चले जा रही है लग रहा है ना कि हम फोटो खींच रहे हैं ज़्यादा भाग कर गया अभिषेक भाई नाश्ता वास्ता कर लिया था आपने? हम रनिंग से आए अभी हाँ
हम इस साइड पे दिख गए थे ना तो ओके हम- अच्छा जब यहाँ से उड़ा था ना जब बहुत अच्छा शॉट था। वो है ना, अरे मैंने लोगों का देखा यार, अंग्रेजों का वो फोटो उड़ते हुए ऐसे। नहीं नहीं उसके साथ 2 घंटा रुकना पड़ता है एक शॉट के लिए सिर्फ इस साइड से। इस साइड से आएगा ना सर, यहाँ जब आएगा ना जब अच्छा हाँ। फोटो आएगा उस पे कैप्चर है। चला जाएगा। सही हो गया। एक ही है ना अभी ये इधर और एक ही दिखा आज। हाँ। अभी फिलहाल में एक ही दिखा। फ्लेमिंगो दिखता भी नहीं। ये बगला है, हम्म, बगले की पहचान है भाई हमें। बगले को क्या बोलते हैं यार इंग्लिश में? ग्रेट। इग्रेट। साला बहुत चालाक पंछी है, कुछ भी खा लेता है वो आरामजादा। यार वो क्या है केंचुआ सामने, तो वो क्या है? इधर बहुत सारी चिड़िया दिखाई दे रही है ना उधर। इस साइड से। चिड़िया नहीं घास है। सामने जो अच्छा वे जो सामने झुंड सा, बीच में झुंड जो दिख रहा है वो लिटिल कार्बोरेट पानी पे ना। हाँ लिटिल क्या बोलते हैं उसको? पान कौवा। पान कौवा। हाँ पान कौवा। तनुज अच्छा आ रहा है तेरा। मेरा इसका तो निकाल मुझे दो। कौन सेट है क्या पीछे वाला तो सब घूम गए उस साइड पे हमारे तरफ वाला। तो देखना पड़ेगा इसका क्या सीन है। मैं टाइमलेस बना रहा हूँ इसको। वो तो ऊपर है वो नीचे से दिया। नहीं नहीं वो आ रहा है, वो ऊपर नहीं है, उसका एंगल बहुत वाइड है। अभी भी उसकी वो आ रही है बोट की किनारे, पानी वाली सब आ रहा है उसको। एक बार अपने में शुरू कर टाइमलेस, अपने वाले में शुरू कर आईफोन एक्स। फ्लैश मत दीजिए सर, फ्लैश की जरूरत नहीं तो फ्लैश देंगे हम फोटो नहीं आएंगे। आ रहा है सही, बंद कर चालू करके दिखाएगा। कभी ऐसा ना मैं वैसे टाइम खराब करते हैं भाई। पैसे वसूल हो गए अभिषेक हमारे। अच्छा एक बात सर बताओ सीजन के टाइम पे है। अभिषेक, ये बताओ ये पेड़ अंदर सूख जाते हैं ना पानी में रह के? नहीं नहीं सर, यहाँ जब पानी नीचे जाता है ना, यहाँ से 5 किलोमीटर नीचे पानी जाता है भीमा रिवर में। हाँ। भीमा नदी है ना, वहाँ पानी जाता है तो जब सूख जाता है यहाँ जब खेती होता है। ये पेड़ हैं जैसे बड़े बड़े, ये तो सूख जाते होंगे ना जब जैसे पानी आ गया तो ये? नहीं नहीं सूखते नहीं हो, हमेशा ही ऐसे रहते हो हाँ। पानी में रहते। हमारे यहाँ क्या जब तालाब में पानी आता है ना, ये पेड़ सब सूख जाते हैं। इधर नहीं सूखते, इधर बहुत बहुत दिन रहते हैं। इसका मतलब आदत पड़ गई है। वैसे भी कटीले पेड़ ही है ना, तो कटीले पेड़ तो रह जाते हैं। वैसे नॉर्मल तो है ही नहीं इसमें, कड़ी है ना तो। चलने के आगे साइड में और भी है ठीक है। है दूसरा छोटा छोटा देखने का। फ्लेमिंगो नहीं है अभी, फ्लेमिंगो का पर्पल मोरन दिख जाएगा जब भी पान कुमड़ी। वो आप वो दिखाओ तुम, क्या किसी के बच्चे दिखाओ छोटे। दिखाएंगे बाद में, अभी थोड़ा और से लाइट गिरना चाहिए जब वो सब बाहर निकलते हैं खाने के लिए। लगा दिया भैया इसके। उड़ रहा है छोटा वाला ब्लैक मिक्सड है।
स्पेलिंग क्या होती है? ऐसी ही होता है क्या? Bhigwan bird sanctuary डाल दिया। Bhigwan bird sanctuary। SENCTUI। सेंचुरी वाई होगी। सेंचुरी में सी आ रहा है बार बार।